तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। सो ये मेरा लैपटॉप है डेल G15। अभी भी 1 साल नहीं हुआ इसको लिए हुए। इसमें आता है RTX 3050 6 GB रैम वाला, और i5 आता है 3rd जनरेशन का। और ये जी सीरीज़ का लैपटॉप है डेल का। आपको दिखाते हैं कहाँ गया। ये रहा इसका जी सीरीज़ का लैपटॉप है ये। तो इस लैपटॉप में तो पहली बार हाँ 2 हफ्ते होगा। 2 हफ्ते पहले इसमें वाईफाई का इशू आ रहा था। तो वाईफाई का इशू आने के पहले मैंने के बाद मैं सपोर्ट से बात किया। तो उसके बाद उन्होंने बोला इसमें विंडोज़ रीइंस्टॉल करने के लिए। तो मैंने किया, कुछ भी नहीं हुआ। फिर इनके बोला हार्डवेयर इशू है, टेक्नीशियन भेजेंगे, ठीक करके देंगे। तो इन्होंने टेक्नीशियन भेजा, हार्डवेयर रिप्लेस हुआ, ठीक ठाक हो गया। अभी भी 2 हफ्ते नहीं हुआ, इसमें दूसरा दिक्कत आ गया है। इसमें मैं पढ़ाई कर रहा था, एक लेक्चर देख रहा था, अचानक इसका पावर ऑफ हो गया। ये देखिए, ऑन कर रहा ऑन नहीं हो रहा, ऑन कर रहा ऑन नहीं हो रहा। हर कोशिश की मैं, चार्जर लगा के देखा, बिना लगा के देखा, बहुत बार ट्राई किया, फिर भी नहीं हो रहा। ये RTX 3050 वाला है ग्राफिक्स कार्ड। तो महंगा लैपटॉप आता है। ये मेरे को 70 के करीब पर गया था। तो मेहनत मेहनत के कमाई से खरीदा हुआ लैपटॉप है। तो क्या ही बताए, 2 हफ्ते पहले एक प्रॉब्लम आया था, 2 हफ्ते अब गुजरा भी नहीं, दूसरा आ गया। क्या ही बोले। अभी सपोर्ट से बात किया तो उन्होंने बोला टेक्नीशियन आएगा, लेकिन प्रॉब्लम इस लैपटॉप का यही है, बार बार प्रॉब्लम आ रहा है। जो काम के लैपटॉप लिया वो काम नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों, कोई भी लैपटॉप लेने से पहले उसका रिव्यू बहुत अच्छे से देख लो। बहुत अच्छे से देख लो उसका क्या प्रॉब्लम आ सकता है, क्या नहीं आ सकता है। सब कुछ देख लो, A to Z देख लो। किसी के पास होगा तो उसके पास जाओ, जाके देखो उस लैपटॉप में क्या है ना है। यूज़ करके देखो मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसको क्या दिक्कत आई है, दिक्कत ना आई, सब कुछ देख के लैपटॉप लो। सब कुछ देख के लैपटॉप उसके बाद ही लो, वरना ऐसा वैसा कोई लैपटॉप उठा लोगे तो दिक्कत तुमको ही आ जाएगी। तो ये बात मैं तुमको याद करने के लिए ये वीडियो बनाया। आप देखते हैं, ये फिक्स होगा तो उसका वीडियो भी डाल दूँगा चैनल पे। सो थैंक यू।